पप्पू रोज स्कूल के लिए लेट हो जाता था। मम्मी ने उसे एक नई अलार्म घड़ी दिला दी। अगली सुबह घड़ी ने तेज आवाज में बजना शुरू किया, टन टन टन। उठ जा वरना मास्टर जी खा जाएंगे। पप्पू ने उठकर घड़ी को देखा और बोला, चिल्ला मत ओ घड़ी के बच्चे, मुझे डराने की कोशिश मत कर। मैं कल भी नहीं उठा था, आज भी नहीं उठूंगा। और फिर क्या हुआ जानने के वीडियो को लाइक और चैनल का वीडियो सब्सक्राइब करें। पप्पू स्कूल में खड़ा होकर मुर्गा बना रहा।